दोस्तों, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कि ये तोता मुझे जंगल में कहीं गिरा हुआ मिल गया और मैंने इसको पाल पोस के इतना बड़ा कर दिया और अब मैं इसको कभी कैद नहीं करूँगा, इसको आज़ाद छोड़ दूँगा। या तो ये मुझे छोड़ कर भाग जाएगा या फिर ये मेरे साथ रहेगा। तो चलो मैं इसी बात को देखने वाला हूँ जी, क्या क्या करने वाला है। इतनी देर में इससे दूर होने वाला हूँ, बट ये बहुत नखरेबाज है साला, ये मेरे हाथों से खाता है और मैं इसे नीचे रख दूँ नहीं खाएगा साला, अपना आप खाएगा। इससे दूर जाता हूँ इसकी आंखों के सामने। तो आप मेरी वीडियो को देखते रहो और प्यारा से एक लाइक कर दो।